दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में वैद्य मोहित कुमार जी आपके सामने लेकर के आए हैं। दोस्तों, ये है काढ़ा बस्सा की छाल। दोस्तों, आपको 20 ग्राम काढ़े बस्सा की छाल लेकर के आपको इसका 1 गिलास पानी में इसका काढ़ा बनाना है। और जब पकते पकते इसका चौथा हिस्सा रह जाए तो उसमें आपको दोस्तों करना क्या है, उसमें आपको 2 चम्मच शहद डालकर पीना है। तो ऐसा करने से दोस्तों आपकी कुकुर खांसी, कुत्ते वाली खांसी, काली खांसी, अक्षय रोग, अस्थमा, खांसी चाहे किसी भी प्रकार की हो, मात्र 3 दिन इसका आपको काढ़ा पीने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। दोस्तों, आज की वीडियो में वैद्य मोहित कुमार जी ने आपके सामने कितना अच्छा एक्सप्लेन दिया है किस चीज़ का, काढ़ा बस्सा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में बताना न भूलें कि हमारी वीडियो देश के किस कोने से देखी जा रही है। दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही बताना चाहेंगे। जय आयुर्वेद।